आपका खेलता है तो हमारा खाता है। ये तो क्या है, हम इंडियन की खासियत है, दूसरों की थाली में चावल लंबाई दिखता है, ये तो हमको भी पता है। ऐसे ही केजरीवाल को मोदी की थाली में दिख रहा था, देखो खुद की थाली छीन रही है। आप टेंशन मत लीजिए, चाहिए तो नंबर ले लो, खराब हो जाए मिस कॉल देना, फोन पे बता दूंगा कहाँ फेंकना है। हाँ बटन दबाओ। सॉरी प्लीज, आई एम नॉट भाव करिंग। 2 लेना है बोल बराबर। 10 लेना हो तो 1000 लूंगा, नहीं लेना है तो आपको धन्यवाद दूंगा। भगवान के अगली बार प्लेन में आओ, क्योंकि ट्रेन माने से मुझे कोई फायदा नहीं रहता है। सर आपके हैं अनमोल रतन? हाँ है ना, तो ले जाइए ना साहब, वेरी नाइस। तो देखो एक जेंट्स होकर जेंट्स की फीलिंग समझ रहे हैं, औरत से तो भगवान भी हार गए। खाली मोदी है जो सोनिया से जीते, एक ही जेंट्स औरत से जीत पाए हैं और प्रधानमंत्री बन गए। लाओ चलो, एक जन और फंसे हैं। थैंक यू मेरे देशवासियों। मैं तो डाउनलोड हुआ, मैं तो प्ले स्टोर से हूँ, अचानक से बड़ा हो गया। साहब 2 संदेश देना चाहता हूँ। हाँ। कि नेता हो तो हमारे मोदी जैसा, मुलायम तो तकिया भी होता है। वाह। जियो का डेटा और सोनिया का बेटा दोनों खाली मनोरंजन के काम आते हैं, बाकी किसी काम के नहीं है। 2024 तक खुद इटली नहीं गए तो यहीं पे इटली बेचना पड़ेगा मेरे प्यारे देशवासियों, भाइयों बहनों। जी जो आ गया राजमाता, आपका कटप्पा हाजिर है। थैंक यू बहन, चलो मजा डोरेमोन आप जो मने यहाँ डोरेमोन एंड एंग्री बर्ड, मैं जुदा जुदा पूछूं। एम करो या इट्स वेरी नाइस, डोरेमोन एंड एंग्री बर्ड, नाम तो सुना ही नहीं होगा। रिश्ते में तो आप हमारे कस्टमर होते हो, नाम है भगवान। हाय ये लो। जो अरे शिवगामी देवी भी आई, मैं तो देखा ही नहीं। हाँ बेटा चाहिए तो रो ना, बढ़िया सुधर बैठ के रो, पापा दिलाएंगे। सब ले। आजकल के बच्चे भी पापा बगैर मम्मी के सामने चुप रहते। पहले अच्छे क्वालिटी के बच्चे आते, लालू जी 10-10, 12-12 लेके निकलते थे। व्हाट इज दिस पैकिंग? प्रधानमंत्री झाड़ू मारे, औरतों के थैले मांग। अरे बिना बॉक्स का तो मसार्जर है। तो ऐसे कैसे ऐसे कैसे जैसे फकीर आदमी झोला लेके निकल लेते। ऐसे थोड़ी 100 रुपया देते हैं, पर 100 रुपया पे तो तने एमएम की रीते ले जवान। व्हाट डू मीन ले जवान? आई डोंट नो थैली, तेरा थैली इधर है, इसमें कुछ दो। रोजी की कसम मैया, गर्लफ्रेंड का नाम है, झूठ नहीं बोले, थैली नहीं हमारे पास। चाबी को 4 बार घुमाना। हनी सिंह क्या बोले थे? 1 2 3 4, बाद में बोलो लुंगी डांस। ऐसा लग रहा है जैसे माधुरी का फैन है, 13 बार घुमा रहे हैं। ला बिल भरो, जल्दी दो, नहीं खराब होगा मैं दे देंगे। हाँ। अरे अपना ही समझना, निकाल के दे देना, क्या फर्क पड़ता है। उन्होंने 60 साल तक लिया, आप एक ही बार ले रहे हैं। चलो 2 जन और फंसे हैं। थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान मेरा भला करे। सामान चले तो आपका हो। लाओ बिल भरो। ये क्या है? ये पतंजलि का आयुर्वेदिक पर्स है, स्वामी रामदेव एक आंख वाले बनाए हैं। वो भी कितने का है पतंजलि का? 500 का 3, 200 का 1, सास बहू और बेटी। बहू को तो दोनों हाथ से पैर दबाएंगे। गला दबाने में फायदा है, एक बेडरूम खाली होता है, 30 लाख का फायदा है। 30 रुपए सर, बकरी के भाव में भैंस बेचता हूँ। बिचकली वांट इवन फूलन देवी, मायावती, सोनिया, ममता, सुषमा, पप्पू की मम्मी कलर। ओके कॉम्प्रेड जी, सोनिया पे ताला लगाओ जी, सही जवाब है। 30 रुपए हार गए। लाओ मैया बिल भरो। दिया ना पहला 100 रुपया दे दिए? अच्छा पहली बार ऐसा है, लेडीज पहले पैसा दे दिए। ये तो लेडीज ही है सब। जी लेडीज नहीं, औरत है, ध्यान से देखो। और तो लेडीज में क्या? अंग्रेजी हिंदी का फर्क है, जैसे बराक ओबामा और मोदी में। ये लो 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7। बहुत बहुत धन्यवाद सर, भगवान मेरा भला करे। सामान चले तो आपका हो, फिलहाल मेरा तो हो गया। चलो भाई, आओ मेरे प्यारे देशवासियों। डिप चाइनीज कॉफी, गरम दूध। हाँ साहब, और क्या चिपकाएं सर आपको? और ये वाला एक चिपका दो। गन खुदनिया? हाँ। मेरे को भी चाहिए एक। वाह वेरी नाइस। ऊपर वाले सब देख रहे हैं, देख लो। हाँ। मेरा भी दे दो। क्या कुछ है? एक कानू मेल का डोन हो, ये चोटाड़ी दे रहा है एक जन ने, बहुत सुरक्षित। सामने वाले के कानों में घुसेड़ने का है। अपना निकालना, लाइट बंद कर दो। गीता में क्या लिखा है? दूसरे खुला करो तो आपका होगा। अपने कान में लाइट बंद कर दे। खुद को कहाँ दिखता है? ये देखो मैल लिखे तो इससे निकालने का। मोटा माणस नो छे અને છોકરાઓ માટે નાલો કોઈનો ઉપયોગ કરવાનું। કાનમાં વધારે મેલ हो, પપડી થઈ ગઈ હોય, आइए मेरे प्यारे देशवासियों, आओ। 125 करोड़ में से 3 वासियों। વધારે મેલ हो, પપડી થઈ ગઈ વાસી, एक्सक्यूज मी, तो चिपियो नाखीने ओलो मेल पकड़ीने खेची लेवो और मेल के माने दुश्मनी निकाली तो धक्का दे देने का, सब सिस्टम से है।
लग रहा है। आपका नाम क्या है? मेरा नाम है अवधेश दुबे, देखे नहीं 5-6 जन को इधर ही ले डूबे। नाम में प्रॉब्लम है हमारा। एक और, वाह वेरी नाइस, बढ़िया फंसे हैं। आज तो मटर पनीर। ये क्यों आपको रखते हो? अरे फाड़ के चेक करना पड़ता, अंदर खराब आ गया तो सोच वो बदलो। हमको वापस दो ना। ये भगवान, अमीर आदमी देखे नहीं मांगना चालू। ये लो और दो आपसे मांगे तो हम और दो। गरीब। कचरा है, डस्टबिन में डालना है, सब व्हाट यू कोई मीन। बात नहीं। आपको प्लेन में होना चाहिए। विजय माल्या कभी भागता नहीं, बोलते बिना बिल भरे जा मत। वो तो नाम में प्रॉब्लम था। विजय मान लिया, किसी को भी नहीं दिया। लो माटी। मोदी तुमसे वैर नहीं, वसुंधरा तेरी खैर नहीं। हलकट पप्पू बहन को भी अखाड़े में उतार दिया। आओ। आओ। ये तो सनातन धर्म से। रावण भी शकुंतला को उतारा था, बाद में कटा था ना। दुबे जी अभी आप कहाँ पे रहते हो? पहले घर में रहते हैं सर, अभी तो हम लोग हैं सर। नहीं आई अभी फ्रॉम वलसाड। वलसाड। यस, गुजरात। इसीलिए तो गुजरात का सर दाल में शक्कर खाते और मीठा बोलते हैं। ला पापा कहाँ है, कुर्बानी दो। એ ભમરડામાં મ્યુઝિક છે